मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का कारण बने कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप केस में बड़ा एक्शन हुआ है। इस दवा को बनाने वाली कंपनी श्रीशन फार्मा के डायरेक्टर गोविंदन रंगनाथन को एसआईटी ने चेन्नई से गिरफ्तार किया है। रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम था और वे पत्नी के साथ फरार चल रहे थे। गिरफ्तारी के दौरान टीम ने कंपनी के महत्वपूर्ण दस्तावेज, दवा के नमूने और प्रोडक्शन रिकॉर्ड जब्त किए हैं। जांच में पता चला कि कंपनी ने दवा बनाने के लिए नॉन फार्मास्यूटिकल ग्रेड केमिकल का इस्तेमाल किया था, जो बेहद जहरीला साबित हुआ। लैब रिपोर्ट के मुताबिक सिरप में डाई एथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा तय सीमा से 486 गुना ज्यादा थी। यही वजह रही कि बच्चों की किडनी फेल और ब्रेन डैमेज होने से अब तक 24 की मौत हो चुकी है। जांच में ये भी खुलासा हुआ कि कंपनी ने 100 किलो जहरीला केमिकल खरीदा, लेकिन उसका कोई बिल या रिकॉर्ड नहीं रखा गया। भुगतान कभी कैश से तो कभी गूगल पे से किया गया। अधिकारियों को शक है कि सबूत मिटाने के लिए कंपनी ने दस्तावेज छिपाने और स्टॉक खत्म करने की कोशिश की। एसआईटी को फैक्ट्री से कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप के 589 बॉटल मिले, जो छिंदवाड़ा भेजे जाने वाले थे, जबकि कुल 5,870 बॉटल दवाओं को जब्त किया गया। फिलहाल पुलिस मामले की गहराई से जांच कर रही है और अन्य आरोपियों की तलाश जारी है।